पैसे को सबसे पहले अलार्म क्लॉक में डालिए और सो जाइए। अगर सुबह अलार्म बजा कैसे नहीं बजेगा भाई अलार्म? अलार्म तो बजेगा। इसमें नोट डालने का मतलब क्या है भाई? आप नहीं उठे तो टाइम स्टार्ट हो जाएगा भाई भाई बम बम भाई अलार्म लाया है या फिर बम? और टाइम खत्म होते ही नोट रेजर से पास होकर फट जाएगा। अबे अबे नोट फाड़ दिया। और जब आप उठेंगे तो भारी नुकसान हो चुका होगा। अबे साले टकले। तो क्या आप ऐसा अलार्म क्लॉक लेना पसंद करेंगे? बिल्कुल बिल्कुल भाई, ऐसा ही अलार्म लेना पसंद करूंगा मैं तो। क्यों इसमें नोट क्यों? इसमें दिल को डाल दूंगा। जब मैं सुबह उठूं तो दिल फटता हुआ बाहर आ जाए। वाह भाई वाह।